Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum everyone. Our today's lecture is on Amir Hamza Khan Shinwari, the famous Pashto poet, Baba-e-Ghazal, in the subject of Pakistani languages and literature. This lecture will be in two parts. So this part will deal with his life profile and his a literary career, while the next lecture will focus on Hamza Shinwari's poetry, main features, significant features of his poetry. Next one. Hamza Shinwari life. He was born in Lwalgi, a village in the northwest of Landikotal in 1907. Lwalgi ek gaon hai Landikotal mein jo Khyber Agency mein hai. Khyber sorry aajkal district hai. Dekhe district Khyber jo pehle Khyber Agency hoti thi, lekin 25th amendment ke tehat jo ab Fata ka merger hua Khyber Pakhtunkhwa ke sath, to ab woh ek district ban gaya hai. 1907 में वो पैदा हुए. फादर मलिक बाद मीर खान, ये उनके वालिद साहब का नाम था. ही वाज द चीफ ऑफ द अशरफ खैर अ क्लैन ऑफ शिनवारी पख्तून ट्राइब. ये अशरफ खैर जो है, ये शिनवारी का जो मशहूर पख्तून ट्राइब है, इसका एक जिली शाख है. While he was a child, his mother died and therefore he was brought up by his father and brothers. یعنی بچپن میں اس کے والدہ صاحب کا انتقال ہو گیا تھا اور اس لیے ان کی جو پرورش کی, ان کی جو دیکھ بھال کی اور کیا ہے لک آفٹر کیا ان کے والد صاحب اور بھائیوں نے کیا. Acha, education. At the age of 6, he was admitted to school in Lwalgi. ठीक है, वहाँ वो दाखिल हुए, लेकिन वहाँ शायद किसी वाकये की वजह से वो उनको शिफ्ट किया गया पेशावर. When he was 8, he was admitted to Islamia College at Peshawar, जो इस्लामिया कॉलेज का जो स्कूल है, तो फिर वहाँ वो शिफ्ट हुई. But he gave up his studies when he was in 10th class and retired to his village. जो जब वो क्लास 10th में थे, तो उनको अपने वो अपना तालीम जारी नहीं रख सका. क्या वजूहत थी ये पता नहीं है, लेकिन वो अपनी जो स्टडीज हैं, अपना तालीम है, वो मुकम्मल के बगैर वो अपने गांव शिफ्ट हुए और गॉट मैरिड. वहाँ उनकी शादी हुई, जो कबायली रवायात है अर्ली मैरिजेस का, तो उसकी शादी हो गई. ही जॉइंड द ब्रिटिश इंडिया पॉलिटिकल डिपार्टमेंट एज पासपोर्ट ऑफिसर. इंडिया पॉलिटिकल डिपार्टमेंट में पासपोर्ट ऑफिसर के तौर पर उन्होंने शमूलियत इख्तियार की और फिर लेटर वर्क टू एस टी टी ऑफिसर इन ऑल इंडिया रेलवे. ठीक है, ऑल इंडिया रेलवे में एस टी टी ऑफिसर की हैसियत से उन्होंने मुलाजिमत इख्तियार की. फोर्स्ड बाय हिज रेस्टलेस नेचर ही क्विट द जॉब एंड डिवोटेड हिज एनर्जीज टू पॉलिश एंड ग्लॉस ओवर द इनबॉर्न आर्टिस्ट. यानी वहाँ उनकी जो लो इनकम सर्टिफिकेट उनको मिला, आमदनी ज़्यादा नहीं थी, तो उन्होंने उनका जो अंदर जो आर्टिस्टिक मैन था वो भी इस तरह के जॉब के लिए मुनासिब नहीं समझता था, लिहाजा उन्होंने ये जॉब छोड़ दिया और अपनी जो फनकाराना सलाहियतें हैं उन पर अब उन्होंने फोकस करना शुरू किया. He ran from home in 1928, went to Bombay and acted in a silent film, but was brought back by brother. James Crone, जो The Lives of Amir Hamza हैं, उसमें उन्होंने 1928 जिक्र किया है कि बॉम्बे गया वो हूँ, वहाँ एक साइलेंट फिल्म में उन्होंने काम किया और भाई ने फिर बहरहाल उनको वापस लाया और वापसी में वो जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती हैं, अजमेर शरीफ राजस्थान जो स्टेट है इंडिया का आजकल, तो वहाँ मज़ार शरीफ का दौरा किया, वहाँ बहुत मुतासर हुए वो,
تصوف کی دنیا سے. اور therefore in 1930 he entered in the bed of شیخ عبدالستار چشتی known as باچا جان. 1930 میں وہ باقاعدہ تصوف کی دنیا میں داخل ہوئے. شیخ عبدالستار جو چشتی پشاور کا مشہور ذہن ہے جن کو وہ عقیدت سے باچا جان بھی کہتے تھے, سید عبدالستار شاہ چشتی, تو ان کی بیعت اختیار کی اور اس طرح تصوف کی دنیا میں وہ داخل ہو گئی. نیکسٹ ون. Okay, inspired by the wonderland of Sufism, which he called the Heratabad, he built his own castle. It was the advice of his spiritual guide, Bacha Jan, that he started poetry in Pashto, otherwise he had started in Urdu. یعنی صوفیزم کی دنیا میں وہ جب داخل ہوئی تو اس حیرت کا دینی بس ان کو اپنی اندر جذب کر دیا. اس دنیا کو حیرت آباد بھی کہتے ہیں, یعنی ایک الگ طرح دنیا ہے. اور نو ڈاؤٹ بلٹ ہز اون کیسل, میننگ کہ انہوں نے اپنا ایک بلند مقام بنایا, اپنا ایک پلیس بنایا وہاں. وہ کلاس ففتھ ہی سے انہوں نے شاعری شروع کی تھی حمزہ شنواری نے, اور وہ شاعری اردو میں کیا کرتے تھے, لیکن اپنے مرشد باچا جان یعنی سید عبدالستار شاہ کی کہنے پر انہوں نے پشتو میں وہ شاعری سٹارٹ کی. In 1941 he wrote a script and songs of the first ever Pashto film Laila Majnoon. This film was released in Bombay before the independence of Pakistan. In 1941 جو حنیف خلیل نے ذکر کیا ہے کہ بمبے وہ 1941 میں گیا, تو اٹ مینس کہ شاید وہ دوسری مرتبہ گیا ہوں. وہاں انہوں نے پشتو کا جو کیا ہے پہلا فلم تھا لیلا مجنون, اس کے اسکرپٹ اور اس کے سانگز وہ حمزہ شنواری نے لکھے, اور پاکستان بننے سے پہلے یہ فلم جو تھا یہ ریلیز ہو چکا تھا. اوکے, ہی بیکم پریزیڈنٹ آف لیسی ادبی جرگا ان 1950, پبلشڈ مینی بکس ان ہز لائف. اوکے, کیا مطلب ہے کہ اولیسی ادبی جرگا جو ہے یہ ایک مشہور ادبی تنظیم تھی. اس سے پہلے بھی ایک تنظیم جو باچا جان پی سید عبدالستار شاہ نے قائم کی تھی, وہ اس کا باقاعدہ ممبر تھا, اور یہی تنظیم پھر 1950 میں اولیسی ادبی جرگے کے ساتھ مرج ہوا تھا اور حمزہ شنواری اس کا پریزیڈنٹ بنا. اچھا, اپنے لائف میں انہوں نے کئی کتابیں شائع کی, یعنی اپنے ڈیتھ تک وہ کئی کتابیں شائع کر چکا تھا, اور آگے میں ذکر کروں گا کہ تقریباً 30 کتابیں شائع ہو چکی ہیں ان کی, اور پورٹی تک اگر مزید ان کے جو کیا ہے کام ہے وہ پبلش کیا جائے تو 40 تک وہ پہنچ سکتے ہیں. اچھا, ہی ڈائڈ آن فیبروری 18, 1994. 18 فیبروری 1994 کو حمزہ شنواری کی وفات ہوئی. ٹھیک ہے, کڈنی مسائل تھے ان کی جس سے وہ کیا ہے جان پر نہ ہو سکی اور وفات پا گئی. ہی واز لیڈ ٹو ریسٹ ان ہز اینسیسٹر گیپ یارڈ آف اشرف خیل ایٹ بارگی, یعنی ہی واز پس بریڈ ڈیئر, بٹ آفٹر 2.5 years ہز مورٹل ریمینس ور ان آرتھ اینڈ ری بریڈ ایٹ درواز کے گریف یارڈ. تو تقریباً 2.5 سال بعد ان کی جو ڈیڈ باڈی تھی دوبارہ ان کو ان آرتھ کیا گیا, نکالا گیا, اور درواز کے جو موجود ہے وہاں ان کا مدار ہے, وہاں ان کی دوبارہ تدفین کی گئی. اوئنگ ٹو ہز سروسز ہی واز اوارڈیڈ فار ہز ایپک میکنگ سروسز دا پریزیڈینشیل پرائڈ ایوارڈ بائی زولا ان ہز ٹائم لائف ٹائم, یعنی ان کو پریزیڈینشیل ایوارڈ سے نوازا گیا. اور اس طرح ایز اے ٹریبیوٹ ٹو ہم دا امیر حمزہ خان شنواری کمپلیکس ایٹ دا سائٹ آف ہز گریو ایٹ درواز کے لنڈی کوتل ہیز بین کنسٹرکٹڈ. یعنی شنواری کمپلیکس, امیر حمزہ خان شنواری کمپلیکس, یہ بھی ان کو گویا کہ ٹو پے ٹریبیوٹ ٹو ہم, یہ کمپلیکس ہے, یہ تعمیر کیا گیا ہے, اور یہ مزار کے علاوہ لائبریری اور آڈیٹوریم بھی ہے جہاں امیر حمزہ کے شنواری کے حوالے سے یا باقی شعرا پشتو ادب کے حوالے سے وہ سیمینارس وغیرہ تحقیقی پروگرامات ہوتے رہتے ہیں.
Literary career. Now that was his life profile, a brief. Now we will focus on his literary career. Hamza Shinwari started his career as a poet. Okay, when he was in fifth class, ये जो मैंने पहले आपको बताया कि जब वो class fifth में थे, तो उन्होंने ये क्या है शायरी start की थी, और पहले उर्दू में उन्होंने ये शायरी शुरू की थी, और मौलाना अब्दुल कादिर साहब से भी वो गाइडेंस लेते थे इस हवाले से. अकॉर्डिंग टू हमजा बाबा, माई पोएटिक नेचर परसुएडेड मी एंड आई स्टार्टेड पोएट्री इन उर्दू. खुद उनका ये कहना है. बट ऑन द एडवाइस ऑफ हिज पैट्रन शेख अब्दुल सता, ही स्टार्टेड पोएट्री इन हिज मदर टंग एंड डिवोटेड हिमसेल्फ टू द सर्विस पश्तो. यानी ये क्या है, उनका जो मुर्शिद था शेख अब्दुल सत्तार, उन्होंने उनको एडवाइस किया कि यार बेटर एक्सप्रेशन आप पश्तो में अपनी मातृ जबान में कर सकते हैं. लिहाजा उनके कहने पर उन्होंने फिर वो पश्तो में शायरी शुरू की, और इसमें बहुत बुलंद मुकाम बनाया. इसलिए कि नो डाउट कि उन्होंने उर्दू में भी शायरी की है हमजा शिनवारी ने, और इवन के रहमान बाबा के कलाम का उन्होंने उर्दू में तर्जुमा किया है भी. लेकिन उनको जो असल में जो उन्होंने नाम कमाया वो पश्तो में है. हमजा बाबा स्टैंड्स एट द जंक्चर ऑफ द मेडिवल एंड मॉडर्न पश्तो पोएट्री एंड कैन अनडाउटेडली बी कॉल्ड द रेनेसांस ऑफ द पश्तो पोएट्री. यानी अगर हम उनकी शायरी को देखें तो हमें पता चलेगा कि यार वो जो मेडिवल यानी जो क्लासिक पोएट्री है और मॉडर्न पोएट्री है, उनको ब्रिज कर रहा है, दोनों को मिलाता है. उनकी शायरी में हमें दोनों चीजें मिलती हैं, जो क्लासिक पोएट्री है ठीक है उनकी खसूसियात भी, और मॉडर्न पश्तो की भी, तो दोनों को मिलाता है हमजा शिनवारी. एंड देयर पो इज कार्लो ओके द रेनेसांस ऑफ द पश्तो पोएट्री. यानी पश्तो पोएट्री का गोया के एक आहिया उन्होंने किया है एक नई अंदाज से. अच्छा, ही इनवाइटेड पश्तो लायरिक टू इट्स जीनत. यानी पश्तो गजल को उन्होंने अपने पीक पर पहुंचा है. दिस इज व्हाई हमजा बाबा स्टैंड्स एट ऑनर्ड स्टेटस अमंग ऑल पोएट्स एंड अ पिलर ऑफ द पश्तो लिटरेचर. यानी अगर हम उनको उनके शायरी को देखें तो हमें जो कंटेम्प्रेरी पोएट्स हैं उनमें हमजा बाबा का जो मुकाम है बहुत बुलंद नज़र आता है, और पश्तो अदब का मीनार हम उसे कह सकते हैं. और ख़ासकर हमें पता है कि पश्तो गज़ल जो हैं हर लिहाज से उनकी जितनी भी गज़ल की कंस्ट्रक्शन एक्सप्रेशन मैंने आपको बताया ठीक है स्टाइल है इमेजरी है जो भी है हर हवाले से गज़ल की क्या है एक परफेक्शन नज़र आ रही है हमजा शिनवारी में. टेस्टिफाइंग टू दिस ही वाज कैप्ट इन अराउंड विद द एपिटाफ ऑफ बाबाए गजल. यानी बाबाए गजल के जो क्या है एजाज है उनका जो लकब है उनको दिया गया अपने इस गजल में इतने जबरदस्त कमाल की वजह से महारत की वजह से बाबाए गजल यानी द फादर ऑफ गजल. और ये एजाज उनको एक मुशायरे में दिया गया था 1940 में बज़्मे अदब जो एक लिटरेरी सोसाइटी जो मैंने पहले भी आपको बताया फिर अब्दुल सत्तार शानी से कायम किया था 1935 में. तो उसकी एक पोएटिक गैदरिंग में हमजा शिनवारी को ये बाबाई गजल का ये लकब दिया गया. अच्छा, और हमजा खुद भी कहता है स्ताप अनंगो के हमजा दबिन उसरदी तशबिद पुख्तो गजल अजवान जदि बाबा कम. यानी योर चेक्स आर फ्लश्ड विद द ब्लड ऑफ हमजा गजल के हवाले से. यू कम ऑफ एज पश्तो गजल बट आई बिकेम एन ओल्ड बाबा. इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन है ठीक है. यानी खुद उन्होंने गजल में जो नाम कमाया उन्हें खुद भी एहसास था, और इस तरह कहते हैं कि यार वो तो बाबा हो गया लेकिन चलो पश्तो जो शायरी है उनके वजह से ये जवान रहेगी हमेशा के लिए. नेक्स्ट ओके, उनकी जो शायरी है उस पर हम ओके तफसील से बहस करेंगे नेक्स्ट जो इस लेक्चर का दूसरा पार्ट होगा उसमें.
फिलहाल हम देखते हैं कि प्रोज में, यानी ही वॉज नॉट जस्ट अ पोएट, ही वॉज ऑल्सो अ प्रोज राइटर, ही वॉज अ ग्रेट ड्रामाटिस्ट इवन, ठीक है, बहुत बड़ा ड्रामा निगार है वो। प्रोज में उनकी कई किताबें हैं, पश्तो में भी है, उर्दू में भी है। ही रोट राउंड अबाउट 400 ड्रामास। इट इज सेड कि उन्होंने तकरीबन 400 ड्रामे उन्होंने तख्लीक किए, और जो रेडियो पाकिस्तान है उनके साथ 1935 से उनके साथ काम करते थे, उनके लिए बहुत से प्लेस ड्रामे लिखे। तो तकरीबन 200 से भी ज़्यादा उन्होंने ये बात जो रिसर्च है, तकरीबन 250 ड्रामों का जिक्र करते हैं कि रेडियो के लिए उन्होंने ये ड्रामे लिखे, ऑल इंडिया रेडियो के लिए, फिर रेडियो पाकिस्तान के लिए जो नशर होते रहे। सम ऑफ हिज वेल नोन प्लेज आर, ये उनके जो मशहूर ड्रामे हैं उनकी तफसील है, जमींदार, ओके, अहमद शाह अब्दाली, अख्तर मुबारक शाह, दो बखीलान यानी टू माइजर, फतेह खान राबिया, फतेह खान राबिया ये पश्तों के एक मशहूर आप कह सकते हैं कि लोक कहानी है, गुमान द ईमान ज्यादे, खान बहादुर साहेब, खुशहाल खान खटक, खेस्तो, मतरी शायर यानी द पोइट ऑफ प्रोवर्ब्स, मैमुना, मुकाबला, कुर्बानी, स्पिनसर पेगला, द डमान खार, द चर्सियान बादशाह एंड जनधगड़े, जनधगड़े। तो ये उनके मुख्तलिफ यानी ड्रामों के नाम है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मोस्ट ऑफ दीज मैन्युस्क्रिप्ट्स फॉर ही हैंडेड ओवर टू द रेडियो इन ओरिजिनल टेक्स्ट वर लास्ट आर मिसप्लेस्ड। तो इनमें बहुत से ड्रामे हैं जो ओरिजिनल टेक्स्ट उनका है अब अवेलेबल नहीं है, उनके क्या है रेडियो के जो क्या है करता धरता है उन्होंने ज़ाया किए हैं, तो बहुत कब अब हमें दस्तयाब है। ही हैज रिटन द स्क्रिप्ट सॉन्ग्स एंड डायलॉग्स ऑफ थ्री हिट क्लासिकल फिल्म नेमली लैला मजनून, पेगला एंड अलागा खैर। ये जो तीन पश्तों की मशहूर फिल्म है इनके डायलॉग्स और सॉन्ग्स भी उन्होंने लिखे थे हमजा शिनवारी ने। नेक्स्ट, ओके, नेक्स्ट जो हमजा की प्रोज में जो काम है उसकी काफ़ी वो तफसील है। ही हैज़ अथर्ड सो मैनी बुक्स ऑफ डाइवर्स सब्जेक्ट यानी मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स पर उन्होंने लिखे हैं। इन फिलासफी पर यानी ह्यूमन लाइफ की फिलासफी पर, मैस्टिसिज्म तसव्वुफ पर, ओके, लव और मोहब्बत पर, रोमांटिसिज्म, ठीक है, एथिक्स पर यानी जो अखलाकियात हैं, सोशल वैल्यूज़ हैं, मुख्तलिफ हवाले से यानी उनके जो क्या हैं तसनीफात हैं उनका जो थीम है मुख्तलिफ है, मुख्तलिफ चीज़ें हैं। स्टार्टिंग विथ शॉर्ट स्टोरी यानी एंड एसेज़ यानी शॉर्ट स्टोरी भी है, अफसाने भी है और एसेज़ भी हैं, और ये कहा जाता है कि तकरीबन 30 बुक्स उनके क्रेडिट पे हैं, इंक्लूडिंग 10 बुक्स इन उर्दू पर, इसमें जो 10 बुक्स वो उर्दू में भी हैं। करीम शिनवारी भी वो, करीम शिनवारी जो हमजा शिनवारी का भतीजा है, उनकी क्या PhD है हमजा शिनवारी के तसव्वुफ पर, तो उनका ख्याल है कि हमजा की अगर बाकी काम पर बाकी जितने भी काम हैं उनको पब्लिश किया जाए तो उनकी जो तसनीफात हैं वो 40 तक पहुँच सकती हैं। अच्छा, जो उनकी मशहूर है इस तरह नसल में ये किताबें मैंने दी हैं, तज़किरा सितारिया यानी जो उनका क्या है पीरो मुर्शिद के हवाले से उनकी, पीर अब्दुस्सत्तार शाह जो मैंने आपको बताया, तजल्लियात मुहम्मदिया ये भी तसव्वुफ के हवाले से, जबर व इख्तियार ये मुस्लिम फिलासफी के टू इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, फ्री विल एंड प्री डिस्टिनेशन काफ़ी डिस्प्यूटेड और इस पर काफ़ी बहस हो चुके हैं, नवी चपें, ओके, तस्खीर द कायनात, वजूद व सजूद, अना और इल्म, ये उर्दू में है, इसका पश्तो वर्जन भी है, इंसानी अना और पोहा, जवन इन पश्तो एंड जिंदगी इन उर्दू अगेन, दबिनो जाम,
Is there, he has also written a travelogue of his journey to Afghanistan and Makkah. Safar nama likha hai Afghanistan aur Makkah ka jo safar unhone kiya. To is hawale se unka safar nama bhi hai. He has translated Rahman Baba's Diwan, jis tarah maine aapko pehle bataya ki Rahman Baba ka Diwan unhone Urdu mein translate kiya. Aur is tarah shair mashhoor Allama Muhammad Iqbal ke jo do ahem शायरी की किताबें हैं अरमुगान हिजाज और जावेद नामा, तो उनका पश्तो अकेडमी पेशावर की ताउन से उन्होंने क्या किया, तर्जुमा भी किया मैं पश्तो में, ये तो तराजम है. नेक्स्ट. ओके, सो दिस वाज अ ब्रीफ इंट्रोडक्शन टू हमजाज लाइफ एंड हिज लिटरेरी कैरियर. In the next lecture, inshallah, we will discuss significant feature thought in the poetry of Hamza. Thank you. Allah Hafiz.